एक पुराना अस्पताल था। लोग कहते थे वहाँ रात में कोई नहीं जाता। एक लड़का हिम्मत करके अंदर गया। चारों तरफ सन्नाटा था, टूटी मशीनें और धूल। अचानक एक कमरे से आवाज आई, मुझे बाहर निकालो। वो धीरे धीरे अंदर गया। स्ट्रेचर पर चादर हिल रही थी। उसने चादर हटाई, नीचे कोई नहीं था। वो घबराकर पीछे मुड़ा ही था, तभी उसके कान के पास आवाज आई, मैं यहाँ हूँ। और उसी पल उसके कंधे पर किसी की ठंडी हाथ पड़ी। अस्पताल फिर से शांत हो गया। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।